الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا ذکر فرماتے ہوئے یہاں آپ کی چار صفات مبارک کا ذکر فرمایا ہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ یہ چار صفات ہم نے سمجھنی ہے کہ ان کا مطلب کیا ہے والذی بعث فی الامیین اللہ رب العزت نے امیین میں یعنی ان لوگوں میں جو بنیادی طور پر پڑھے لکھے نہیں تھے اور پڑھنا اور لکھنا ان کا مزاج بھی نہیں تھا ان میں اپنا پیغمبر بھیجا رسول بھیجا اور اس رسول نے وہاں چار کام کیے یتلو علیہم آیاتہ نمبر ایک قرآن کریم ان کے سامنے پڑھا ویزکیہم ان کی اصلاح کی دل کا تزکیہ کیا ان کے دل کو پاک اور صاف کیا ویعلمہم الکتاب اور ان کو قرآن کریم کا معنی اور مطلب سمجھایا والحکمہ اور اپنے مبارک عمل سے شریعت پر عمل کرنا سکھایا یہ چار صفتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کریم نے بیان فرمائی ہے نمبر ایک یتلو علیہم آیاتہ قرآن کریم کے الفاظ ان کے سامنے پڑھے تاکہ وہ قرآن کریم کے الفاظ کو سیکھیں نمبر دو ویزکیہم اور ان کی تربیت کی ان کی اصلاح کی تاکہ وہ ہر وقت شریعت کے احکام پر عمل کرنے کے لیے تیار رہیں کوئی حکم شریع آئے تو فوراً لبیک کہیں وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ اور ان کو قرآن کریم کی تفسیر قرآن کریم کا مفہوم قرآن کریم کا مطلب سمجھایا وَالْحِكْمَةِ اور اپنے مبارک عمل سے ان کو شریعت پر عمل کر کے دکھایا جسے ہم سنت کہتے ہیں تو یہ چار کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنیادی طور پر کیے امیین میں جنہوں نے آپ کا مبارک کلمہ پڑھا تو انہیں صحابہ کرام کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین یہ امیین ہیں وآخرین منہم لما یلحقو بہم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی چار کام اپنے بعد والوں میں چھوڑے جو صحابہ کرام کے بعد والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی ہیں تب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے تشریف لے گئے
आपने क़ुरान करीम के अल्फाज भी सिखाए, आपने तरबियत भी फरमाई, आपने क़ुरान करीम का मतलब भी समझाया और आपने क़ुरान करीम पर अमल करना अपने मुबारक अमल से सिखाया। दुनिया से तशरीफ़ ले गए। अब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वरसा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन, जिन्होंने ये पैगंबराना काम बाद में करने हैं, उनके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, इन्नल उलमा अवरसतुल अंबिया, ये उलमा अंबिया के वारिस हैं, ये उलमा अंबिया किराम के वारिस हैं। अद आदम से लेके हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये तमाम अंबिया हैं और आखिर में खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो उलमा ये वारिस हैं अंबिया के। वलम युवर्रिसु दिरहम वला दीनार, नबी अपने जाने के बाद दिरहम और दिनार माल और दौलत का वारिस बना के नहीं जाता, बलवर्रसुल इल्म, नबी इल्म देकर जाते हैं, इल्म उनकी विरासत होती है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानशीन और आपके वारिसीन उलमाए किराम हैं, उलमाए किराम ने ये काम करने हैं, क़ुरान करीम के अल्फाज भी बताने हैं और तरबियत भी करनी है, इस्लाह भी करनी है, तस्किया भी करना है और क़ुरान करीम का मतलब माना मफहूम तफसीर भी सिखानी है और वलहिक्मा पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली ज़िंदगी सुन्नत मुबारक भी उम्मत के सामने लानी है। अब जाहिर है पैगंबर पाक का वारिस तो आलिम है, आलिम से मुराद सिर्फ़ उलूम के अल्फाज पढ़ने वाला नहीं, उनके पास अल्फाज भी हों इल्म के और उनके पास रूह भी हो इल्म की, इल्म का जाहिर भी हो, इल्म का बातिन भी हो, अल्फाज भी हों, हकीकत भी हो, जाहिर भी हो और बातिन भी हो, ये दोनों चीज़ें उनके पास मौजूद होनी चाहिए। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उलूम अता फरमाए हैं, बुनियादी इल्म क़ुरान करीम है, उसके बाद हदीस मुबारक है, उसके बाद फ़िक्ह मुबारक है, ये बुनियादी उलूम हैं, इल्मुल कुरान, इल्मुल हदीस और इल्मुल फ़िक्ह, ये बुनियादी हैं। और इन तीन का, तीनों उलूम का जो ख़ुलासा है, उनमें सबसे अहम तरीन चीज़ अकायद है, सबसे अहम तरीन चीज़ अकायद हैं, उसके बाद फिर आमाल हैं और उसके बाद अखलाक हैं। अकीदा वो है जो इंसान के कल्ब में है और अमल वो है जो इंसान के बदन से है और खुल्क इंसान की कल्बी कैफियत है जो इंसान को अमल पर अंगेख्ता करती है, इंसान को अमल पे मजबूर करती है, इंसान को अमल की तरगीब देती है, खुल्क उस कैफियत का नाम है। अब सबसे पहला काम ये है कि उलमाए किराम एहतमाम के साथ अकायद पर दस्तरस हासिल करें, अपने अकायद को दलाइल के साथ सीखें, अपने अकायद पर जो शुबहात हैं उन शुबहात को साफ़ करें, ये उलमा की ज़िम्मेदारी है। इस मकसद के लिए हमने मरकज़ अहलुसुन्नत वल जमा सरगोधा पाकिस्तान में तखस्सुस फ़ी तहक़ीक़ व दावा शुरू किया है। बिहम्दिल्लाह ताला 14 साल हो गए हैं और 600 से ज़ायद उलमाए किराम तखस्सुस करके वहाँ से फारिग हो चुके हैं। इस साल भी तकरीबन 62-63 उलमा वहाँ तखस्सुस फ़ी तहक़ीक़ व दावा के अंदर ज़ेरे तालीम और ज़ेरे तरबियत। तो इस साल हमने मुशावरत के साथ ऑनलाइन तखस्सुस फ़िल अकायदिल इस्लामिया का आगाज़ किया ताकि वो लोग जो हमारे पास नहीं आ सकते, हम अपनी आवाज़ उन तक पहुँचा दें और वो लोग अकायद को सीखें और हम अपनी तरबियत हासिल करें और अकायद में पुख्तगी पैदा करें, अकायद को उसूलों के साथ सीखें, अकायद को दलाइल के साथ सीखें और अकायद को बयान करना सीखें, अकायद को बयान करने वाली ज़बान लें,
अकायद को वाज़े और साफ और शफाफ करके उम्मत के सामने पेश करें। इसके लिए हमने तखस्सुस का आगाज़ किया है और बिहम्दिल्लाह ताला इस वक्त 20 ममालिक के 422 के लगभग उलमा इस तखस्सुस के अंदर मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको अपनी बारगाह आली में कबूल फरमाए, हमारे इसको सदका जारिया बनाए, अल्लाह ताला इसको ज़खीरे आखरत बनाए और पूरी उम्मत में एक बेदारी का इसको ज़रिया बना दे। उलमा की ज़िम्मेदारी है अकायद, इसी तरह ज़िम्मेदारी है कि फ़िक्ह पर अबूर हासिल करें और उलमाए किराम बाकायदा फ़िक्ही मसाइल पर दस्तरस हासिल करें, अमली ज़िंदगी में पेश आने वाले मसाइल अच्छी तरह पढ़ें और अवाम के सामने इन मसाइल को अहसन तरीके से बयान करें, अहसन तरीके से पेश करें। और फिर तीसरा नंबर अखलाकी तरबियत, अपना तस्किया, अपना तस्फिया, ये अजहद ज़रूरी है, इसका बहुत ज़्यादा उलमाए किराम को एहतमाम करना चाहिए। हमारे यहाँ बेहम्दिल्ला ताला इसका पूरा एहतमाम है कि तस्किया भी हो, नज़रिया भी हो, नज़रिया भी हो और तस्किया भी हो, यानी अकायद में भी पुख्तगी हो, नज़रियाती तौर पे उलमाए किराम मजबूत हो और तस्किया और तरबिया यानी अखलाकी एतबार से भी उलमाए किराम नहायत पुख्ता और मजबूत हो, ये उलमा की ज़िम्मेदारी है। अब ज़ाहिर है जिन लोगों ने उम्मत की क़यादत करनी है, जिन लोगों ने उम्मत को लीड करना है, जिन लोगों ने उम्मत की रहनुमाई करनी है, बुनियादी तौर पे उनका अकायद में, आमाल में और अखलाक में पुख्ता होना अजहद ज़रूरी है। हमारी ख्वाहिश है और तमन्ना है, और सिर्फ ज़बानी तमन्ना नहीं है, बाकायदा इस पर अमली मेहनत है कि पूरी दुनिया में मेहनत करके उलमाए किराम की एक जमात तैयार कर दी जाए जो अकायद में भी पुख्ता हों, जिनकी मसाइल पर भी दस्तरस हो और जिनकी अखलाकी तरबियत भी हो, उनके पास अकायद की दस्तगाह भी हो, उनके पास मसाइल का हल का दाल इफ्ता भी हो, उनके पास अखलाकी तरबियत के लिए खानकाह भी हो और ये चीज़ पूरी दुनिया में आम हो। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ उन उलमाए किराम पर कि जो हजरात हमारे साथ इस मैदान के अंदर चले हैं, अल्लाह ताला उनको कबूल फरमाए। ज़ाहिर है कोई भी तहरीक दुनिया में दो चीज़ें मांगती है, नंबर एक अफराद, नंबर दो अमवाल। अफराद काम करने के लिए और अमवाल उनकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए, ये दो चीज़ें हैं। जब ये दो चीज़ें अल्लाह करीम अता फरमा देते हैं तो काम करना सहल हो जाता है, काम करना आसान हो जाता है, काम को आगे फैलाना ज़रा इंसान के लिए बहुत आसानी के साथ आगे लेकर चलना इंसान के लिए बहुत आसान हो जाता है। मैं यही कोशिश कर रहा हूँ, यही ज़ोर लगा रहा हूँ। अभी हमारे चूँकि तखस्सुस फ़िल अक़ायद इस्लामी चल रहा है, अकायद के उसूल बयान किए जा रहे हैं आपकी खिदमत में, सबसे पहले उसूल मुनाज़रा पेश किया गया है, उसूल अकायद मैंने आपको पढ़ाए हैं, मौलाना कलीमुल्ला हनफी साहब ज़ीदा मजदू ने उसूल तफसीर पढ़ाए हैं, मुफ्ती शबीर हनफी साहब ज़ीदा मजदू आपको उसूल इफ्ता पढ़ा रहे हैं। अभी इंशाअल्लाह सिफात बारी पर तफसील से बात होगी, फिर आपकी खिदमत में अल्लाह चाहेगा उसूल हदीस, उसूल तारीख और ये उसूल आपकी खिदमत में पेश किए जाएंगे। फिर अकायद पर शरो बस के साथ गुफ्तगू होगी, वक्त होगा तो अकायद पर चंद कुतुब भी आपको पढ़ा दी जाएंगी इंशाअल्लाह उल अज़ीज़। अगर आप तसलसल के साथ, एहतमाम के साथ असबाक पढ़ते रहे तो इस एक साल के तखस्सुस में आपको कितना फ़ायदा होगा ये आपको ख़ुद ही महसूस होगा कि आपको इल्मी एतबार से कितना फ़ायदा हुआ है, अकायद में पुख्तगी कितनी आई है। बाकी हमारी ख्वाहिश थी कि खानकाही माहौल हो, खानकाही मिजाज हो, तरबियत हो, ज़रूरत थी, हमारी ज़रूरत थी और इस पर दाइया ये पैदा हुआ कि हमारे मुतखस्सिसीन
जो तखस्सुस फिल अकायद इस्लामिया के अंदर शरीक हैं, उनमें से कई एक हजरात ने ख्वाहिश का इजहार किया कि हम चाहते हैं कि बाकायदा बैत करें और इस सिलसिले के अंदर शामिल हों। हमें खुशी है आप तशरीफ़ लाए, हम दिलो जान से कबूल करते हैं। तो मुनासिब समझा कि चंद एक बातें पहले कर दी जाएं और उसके बाद फिर बैत और ये सारी बातें समझा दी जाएं। तो हमारा बुनियादी मकसद क्या है? नंबर एक, अकायद की मेहनत के लिए दरसगाह हो। नंबर दो, मसाइल के हल के लिए दारुल इफ्ता हो। नंबर तीन, अखलाक की तरबियत के लिए खानकाह हो। बस ये तीन चीज़ें इल्मी हवाले से हम पूरी दुनिया में आम करना चाहते हैं। अकायद के लिए दरसगाह, मसाइल के लिए दारुल इफ्ता और अखलाक के लिए खानकाह। ये तीन चीज़ें जब एक जगह पर मुयस्सर हों, सुबहान अल्लाह, अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, मैं इसका शुक्रिया क्या अदा करूँगा, आप इसका क्या शुक्र करेंगे, हमारे बस से बाहर है कि हम इस पर अल्लाह का कितना शुक्र अदा करें कि बिहम्दिल्लाह ताला मरकज़ अहले सुन्नत वल जमात सरगोधा में अकायद के लिए दरसगाह भी है, मसाइल के हल के लिए दारुल इफ्ता भी है और अखलाकी तरबियत के लिए खानकाह भी है। तीनों चीज़ें मौजूद हैं और अब पूरी दुनिया पे बैन अल-अक़वामी सतह पर काम करने के लिए ई मरकज़ के तहत ये तीनों चीज़ें हम आपकी खिदमत पे पेश कर रहे हैं। बिहम्दिल्लाह ताला पूरी दुनिया में जो लोग राबता करते हैं वो अच्छी तरह समझते हैं कि हमने एक नज़म बना दिया है जिसके तहत आप मसला लिखें तो आपको जवाब मिलेगा, अकीदा पूछें आपको बताया जाएगा, बैत करना चाहें तो बैत की जाएगी। यानी इतना आसान निज़ाम बना दिया है कि आपके एक मैसेज पर अकीदे का जवाब भी है, एक मैसेज पर मसले का हल भी है, एक मैसेज पर बैत भी है। क्या आसानी पैदा की गई है, मीडिया को सही तरीके पर इस्तेमाल किया गया है। मैं ये चाहता हूँ कि मेरे साथ पूरी दुनिया में इसी तरह एक अफराद की खेप, अफराद की जमात तैयार हो जाए कि जो इस काम को सीख लें और इनमें से हर एक के मोबाइल में अकायद की दरसगाह भी हो, मसाइल के हल का दारुल इफ्ता भी हो, अखलाकी तरबियत की खानकाह भी हो, हर आदमी काम करे। लेकिन ज़रूरी है कि पहले आदमी खुद सीखे, अपनी खुद तरबियत करवाए, खुद अपने आप को बनाए, खुद इंसान खुद को संवारे और फिर आगे काम करे। खुद का संवरना बहुत ज़रूरी है। दो बातें मेरी अच्छी तरह से नशीन फरमा लें, एक है इस्लाह, एक है फिक्रे इस्लाह। अपनी इस्लाह फ़र्ज है और दूसरों की इस्लाह की फिक्र फ़र्ज है। अपनी इस्लाह करनी है और दूसरों की इस्लाह की फिक्र करनी है। अपनी इस्लाह करनी है और दूसरों की इस्लाह की फिक्र करनी है। इसलिए सबसे पहले अपनी इस्लाह की बात करें। या अय्युहल्लज़ीन आमनु कू अन्फुसकुम, ए लोगो खुद को जहन्नम की आग से बचाओ। व अहलीकुम, अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। सबसे पहले खुद को जहन्नम की आग से बचाओ, खुद को जहन्नम की आग से बचाओ, ये सबसे पहला मरहला है। इसलिए जब अकायद पढ़ें, जब मसाइल सीखें, उलूम में तरक्की हो, इस पर इंसान फ़खर किबर हुजब का शिकार नहीं होता बल्कि शुक्र की तौफीक मिलती है। और तरबियत हो तो इंसान को एहसास होता है कि मुझे तो इस कदर जहालत मिली हुई थी, मुझे इस मसले का भी नहीं पता था, मुझे इस अकीदे का भी नहीं पता था, मुझे इस दलील का भी नहीं पता था। या अल्लाह तेरा कर्म है, मुझे इस अकीदे का पता भी चला है, मुझे इस दलील का पता भी चला है, मुझे इस मसले का पता भी चला है। इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करता है। और जब तरबियत नहीं होती, एक अकीदे का पता चल जाए, अकीदे पर दलील का पता चल जाए, शुबहे का इजाला हो जाए, तो इंसान फ़खर किबर गुरूर और ओजब का शिकार होता है, ताली का शिकार होता है, मेरे पास ये है, मेरे पास ये है। और जब तरबियत हो फिर ज़बान मिले तो इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करता है, दिमाग मिले अल्लाह का शुक्र अदा करता है,
दलायल मिले, अल्लाह का शुक्र करता है, हल्का बढ़ जाए तो इंसान का सर शुक्र से खुदा के सामने झुक जाता है कि अल्लाह तेरा करम है कि तूने मुझे यह भी दिया, तेरा करम है तूने यह भी दिया, तेरा करम है तूने यह भी दिया, तेरा करम है तूने यह भी दिया। और जब ये शुक्र की कैफियत तारी होती है तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, मा यफअलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम व कानल्लाहु शाकिरन अलीमा। जब तुम्हारा अकीदा भी ठीक हो और तुम मेरी नेमतों पर शुक्र भी करो, मैं तुम्हें अजाब क्यों दूंगा, मैं तुम्हें अजाब क्यों दूंगा, मैं तुम्हें जलील क्यों करूंगा, अल्लाह तुम्हें रसवार क्यों करेगा। इसलिए अकायद पुख्ता हूँ, मसाइल आते हूँ, अखलाकी तरबियत हो, इंसान अल्लाह का शुक्र करता है, अल्लाह की नेमतों का शुक्र करता है। इसलिए मैं हमेशा ये बात अर्ज करता हूँ, हर मुसलमान को बैत करके किसी शेख के हाथ में अपना हाथ दे के इस्लाह करवानी चाहिए, लेकिन दीन का काम करने वाले दुआत मुबल्लिगीन खुसूसन उलमाए किराम के ऊपर बकिया हजरात की निस्बत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपना हाथ किसी के हाथ में दें, ख़ुद को किसी के हवाले करें और बैत करें, अपनी सलाह करें और अपनी तरबियत करवाएं। इसलिए अगर आदमी के पास इल्म भी हो, दिमाग भी हो, ज़बान भी हो और उम्मत की इस्लाह के लिए मैदान में उतरे और अपनी इस्लाह ना हो, तो हज़रत मौलाना बरालक हरदोई रहमतुल्लाह ताला फरमाया करते कि इसकी मिसाल तो उस घोड़े की तरह है जो ताकतवर है लेकिन उसका कोचवान नहीं है, या कोचवान कमज़ोर है, वो तांगे को लेकर दौड़ेगा तो तांगा किसी जगह मारेगा, किसी पोल में, किसी खम्भे में, किसी दरख्त में, और ख़ुद भी तबाह होगा, सारी सवारियों को तबाह करेगा। लिहाजा इसका कोचवान तगड़ा होना चाहिए, कोचवान तगड़ा होना चाहिए। और हज़रत फरमाते कि इस आलिम की मिसाल तो ऐसे है कि जैसे रोड पर कोई बड़ा टैंकर जा रहा है और उसके टैंक में 1,000 गैलन डीजल मौजूद है, वो पेट्रोल पंप पे खड़ा होता है, कहा जी इसकी टंकी में डीजल डाल दो। अभी तुम्हारे टैंक में तो 1,000 गैलन मौजूद है, तुम्हें क्या ज़रूरत है? तो जवाब मिलेगा कि जब टंकी में डीजल होगा तो 1,000 गैलन वाले टैंकर को लेकर ये चलेगा, और जब टंकी में डीजल नहीं होगा तो 1,000 गैलन वाले टैंकर को लेकर कैसे चलेगा। इसलिए जिस आलिम के पास इल्म का बड़ा टैंक मौजूद है, उस आलिम की अपनी दिल की टंकी में तकवा, ज़िक्रुल्ला और इखलास का डीजल होना ज़रूरी है। इसलिए उलमा के ज़िम्मे है। और फिर ये बात ज़ेहन नशीन फरमा लें, बैत ऐसे शेख से करें जिनसे आपका मिजाज भी मिलता हो और जिनसे आपका राबता भी होता हो। मिजाज न मिले बैत का नफ़ा तब भी नहीं होता, और राबता ना हो और बैत का नफ़ा तब भी नहीं होता। अगर एक शेख से बैत है लेकिन राबता नहीं है तो बैत किसी दूसरे से कर लें। मैं बारहा ये बात कह चुका हूँ, जो हजरात मुझसे बैत हैं उनका मुझसे मिजाज नहीं मिलता, शेख बदल लें। मुझसे बैत है और राबता नहीं होता, अपना मुर्शिद बदल लें। इसलिए कि मकसूद बैत से अपनी सलाह है, मिजाज नहीं मिलता तब भी सलाह नहीं होगी और राबता नहीं होता तब भी सलाह नहीं होगी। मिजाज और राबते का मिल होना ज़रूरी है। इसकी मिसाल आरिफ बिल्ला हजरत अकद शाह की मख्तर नवर बरकद फरमाया करते कि देखें आप ब्लड उसका लेंगे जिसका ब्लड ग्रुप आपसे मिलता है, ये नहीं देखेंगे कि जिसका ब्लड लेना है बंदा बड़ा है या छोटा है। खून उसका लें जिसका खून ग्रुप मिलता है, जब खून ग्रुप नहीं मिलता तो फिर आपको फ़ायदा कैसे होगा। और जब किसी शख्स से बैत कर लें तो फिर इसका एहतमाम करें कि अकीम उल उम्मत मुजद्दिद उल मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी नवर अल मरकदहू के पास मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी रहमतुल्लाह ताला बैत होने के लिए आए। पहले फरमाया कि आप मुझसे बैत न करें, हजरत क्यों? फरमाया इसलिए कि बैत तो मुर्शिद की करते हैं, और पीर ऐसा हो तगड़ा जो कान भी मरोड़ सके। हजरत आप तो बड़े हैं,
मैं आपके कान कैसे मरोड़ूंगा, ये मजाहन बात फरमाई। खैर हजरत ही से बैत हुए तो जो शख्स बैत होता है वो खुद को शेख के हवाले करे, शेख के रगड़े बर्दाश्त करे, और जो बैत करता लेता है उसको भी चाहिए कि अपने मुरीद को रगड़ा लगाए, कान खींचे, इसकी सलाह करे, इसको खींच कर रखे, इसकी गलती इलम के अंदर आए तो गलती की निशानदेही करे और उसको समझाए कि तूने गलत किया है, ताकि उसको इसलाह की तौफीक हो। और जब बैत करें तो फिर बैत का मकसद गुनाहों से जान छुड़ाना है। अगर अपनी ज़िंदगी में कोई गुनाह है अपने शेख को लिख कर बताएं, ये मेरा गुनाह है, मेरा ऐब है जो नहीं छूट रहा। अब हमारा जहन क्या है, अगर अपना ऐब बताया तो शेख क्या समझेगा, मैं तो आलिम हूँ, मैं तो मौलाना हूँ, मैं तो खतीब हूँ, मैं तो अदीब हूँ, मैं तो मुकर्रर हूँ, मैं तो मुनाजिर हूँ, मेरे बारे में क्या जहन बनाएगा। ये शैतान की बहुत बड़ी चाल है, इस चाल को समझो, शैतान के इस मकर को फेंको और अपने शेख को अपना ऐब बताओ। और जब आप अपने नफ्स को ये बात बताएंगे कि मैंने अपना जुर्म अपने शेख को बताना है, आपका नफ्स जुर्म नहीं करेगा, गुनाह नहीं करेगा, छोड़ना शुरू कर देगा, भाई इसने तो बताना है तो मैं क्यों करूं, तो बताएं। और ये जेन न बनाएं कि मेरा शेख मुझसे नफरत करेगा। आरिफ बिल्ला हजरत अकदस मेरे मुर्शिद शाकी मोहम्मद अख्तर नबर अलमरकद फरमाया करते थे, कम अज कम शेख को माँ की तरह समझो। अगर माँ के इल्म में हो कि मेरे छोटे बच्चे के पैम्पर में शलवार में पखाना है तो माँ उसकी भूख को सूंघ कर उसको साफ करती है, नफरत नहीं करती। अगर माँ के इल्म में आ जाए और माँ को सूंघने से अंदाज़ा हो जाए कि पैम्पर में पखाना है, वो जितना जल्दी हो सके अपने बच्चे की नजासत को साफ करके बच्चे को पाक करती है, नफरत नहीं करती। बिल्कुल इसी तरह जब शेख के इल्म में आए मेरा फला मुरीद फला गुनाह में मुबतला है, वो गुनाह को ख़त्म करके उसको नजासत गुनाह की नजासत साफ करके मुरीद को पाक करने की फिक्र करता है, अपने मुरीद से नफरत हरगिज नहीं करता। और जब कोई मुरीद अपने शेख को अपना गुनाह बताए तो शेख खुशी का इजहार करता है कि अल्हम्दुलिल्लाह इसको फिक्र है कि मैंने गुनाह को छोड़ना है। एक मुझसे बैत वाले शख्स से राबता किया, उन्होंने कहा जी आप कहते हैं कि गुनाह बताएं जबकि शरीयत में तो मना किया गया है कि आपने रात गुनाह किया, अल्लाह ने पर्दा डाल दिया, ये गुनाह किसी को बता के पर्दा मत फाड़ो। आप कहते हैं बताओ, मैंने कहा बात समझो, शरीयत को समझना अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह की बहुत बड़ी दौलत है। मना का मतलब कोई बंदा गुनाह करता है फिर दूसरों को बताकर गुनाह की लज्जत लेता है, अपने गुनाह पे गवाह बनाता है कि ये नाजायज़ और हराम है, लेकिन गुनाह करके किसी अपने बड़े को बताना कि मैं इस गुनाह से जान नहीं छूट रही, मुझे बताएं कैसे छूटूं, छोड़ो, ये शरीयत में मतलूब है। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन से गुनाह हुए, आपकी खिदमत में आए और आपने अर्ज़ किया हजरत मुझसे गुनाह हो गया, मुझे फरमाए मैं क्या करूँ, मुझे फरमाए मैं क्या करूँ। तो सहाबा किराम आकर पूछते थे, अल्लाह के नबी उनको पाक करते गुनाहों से, तो अपना जुर्म बताएं, अपने आप को पाक और साफ करें। ये तो मामला है गुनाहों से बचने का, जान छुड़ाने का, गुनाह छोड़ के दीन का काम करें। आपको देखें खलवत में जलवत का मज़ा है, आप फिर अपनी लज्जत देखें, आप अपनी ज़िंदगी देखें, आप अपने दिल की खुशियाँ देखें। और गुनाह करके जीने वाला ये दिल की खुशियाँ कभी हासिल नहीं कर सकता, और गुनाहों को छोड़कर जीने वाला ये दिल की खुशियाँ हासिल करता है। वक्ती तौर पे गुनाह छोड़ने पर दिल पे चोट लगती है, लेकिन बर्दाश्त करने पर अल्लाह वो दिल को खुशियाँ अता फरमाते हैं कि इंसान उसकी फिर अरसा तक लज्जत महसूस करता है। हदीस पाक में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अन्नज़र सहमुन मिन सहम इबलीस मसमूमन, नज़र शैतान के जहरीले तीरों में से एक तीर है। मन तरकहा मखाफती फ़कत अब्दलतुहु ईमाना यजद हलावतुहु फी क़ल्बिही, कि जो शख्स अल्लाह फरमाते हैं मेरे डर से इस नज़र को कंट्रोल करता है, मैं इसको ऐसी ईमानी हलावत और मिठास देता हूँ जो उसका दिल महसूस करता है। अब बज़ाहिर इस हदीस पर इश्काल ये है कि आदमी आँख से देख रहा है और जब्त किया और नहीं देखा, तो हलावत दिल को मिल रही है। जब इसने अपनी आँख को बंद किया
तो आँख को लज्जत मिलनी चाहिए, बंद आँख को किया तो दिल को हलावत क्यों मिल रही है? उसकी वजह अच्छी तरह बाज़े नशीन कर लो। जब इंसान किसी खूबसूरत जिस्म पे निगाह डालता है या इसकी निगाह पड़ती है और हराम थी, इसने फौरन निगाह को कंट्रोल किया, इस निगाह को रोकने से चोट दिल पे लगती है, अल्लाह ताला इनाम भी इसका फिर दिल को अता फरमाते हैं क्योंकि मुशक्क़त दिल ने बर्दाश्त की है। फिर अल्लाह खुशियाँ देते हैं, अल्लाह लज्जतें अता फरमा देते हैं। एक बात तो ये ज़ेहन नशीन फरमाएं, जो बैत का मकसद है वो समझें। नंबर दो, शेख की दी हुई हिदायत पे अमल करें, असकार की पाबंदी करें। हमारे यहाँ असकार कुछ ज़्यादा नहीं है, कुरान करीम की तलावत हाफिज है तो एक पारा, नाज़िरा खान है तो कम अज़ कम एक पाओ, क्या देर लगती है? फजर के बाद सूरह यासीन, क्या देर लगती है? मगरब के बाद सूरह वाकया, कोई देर नहीं है। इशा के बाद सूरह मुल्क, कोई देर नहीं है। दिक्कत है, दोनों इशा के बाद पढ़ लो, दोनों मगरब के बाद पढ़ लो। जुम्मा के दिन सूरह काफ, क्या देर लगती है? 12 तस्बीहात मुश्किल हैं, 3 तस्बीहात पढ़ लो। पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्तिग़फ़ार अस्तग़फिरुल्लाह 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 100 बार, दुरूद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पाक। ये अज़कार हैं, 5 मिनट नहीं लगते। और ये जहन में रख लो कि जिक्र हर हाल में करना है, बावजू हो बहुत अच्छा, मस्जिद में हो बहुत अच्छा, तहज्जुद का वक्त हो बहुत अच्छा, खलवत हो बहुत अच्छा, खलवत नहीं तो जलवत में करो, मस्जिद नहीं तो घर करो, घर नहीं तो बाजार करो, खड़े बैठे नहीं तो खड़े होकर करो, खड़े नहीं तो चलते चलते करो, बावजू नहीं तो बेवजू करो, छोड़ना नहीं है। खैरुल आमाल अदवमुहा व इन कल्ला, बेहतरीन अमल वो है जो मुसलसल हो अगरचे थोड़ा हो, छोड़ना नहीं है, मुसलसल करें। एक कतरा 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 पत्थर पे गिरे, वो पत्थर में सुराख कर देता है। एक मरतबा अल्लाह अल्लाह कहते रहो, दिल की हालत को बदल देता है। मेरा एक जगह बयान था, बयान के बाद बैत की बारी आई, तो एक शख्स मुझे कहने लगा बैत को तो दिल करता है लेकिन हम अस्कार नहीं कर पाएंगे। मैंने कहा आप 24 घंटे में एक बार कह सकते हो अल्लाह? कह जी कह सकते हैं। मैंने कहा 24 घंटे में एक बार कह लिया करो अल्लाह, लो इतना काफ़ी है, कर लो बैत, ये क्या मुश्किल है? और भाई एक मरतबा अल्लाह कहने में इतनी ताकत है कि जब तक एक शख्स भी अल्लाह अल्लाह कहने वाला होगा कयामत नहीं आ सकती। एक मरतबा अल्लाह कहने में इतनी ताकत है, आप अंदाजा फरमाओ खुदा ने क्या तसीर रखी अपने नाम मुबारक में। इसलिए अस्कार का इहतमाम करें, इंशाअल्लाह बेहद फ़ायदा होगा। हकीम उल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी नबर अल मरकद फरमाया करते थे, बैत के बाद दो चीज़ों का ख्याल फरमाएं। नंबर एक, अपने हालात की इत्तला। नंबर दो, मुर्शद की हिदायत की इत्तबा। अपने हालात की इत्तला और शेख की हिदायत की इत्तबा। अपने हालात की इत्तबा करें और खानकास आने वाली हिदायत की इत्तबा करें, इंशाअल्लाह ज़िंदगी बदल जाएगी, काया पलट जाएगी। अल्लाह ताला मुझे और आप सबको इसके लिए कबूल फरमाए। तो मैंने इसलिए गुजारिश की भाई, मेरी मंशा है ऐसे उलमा तैयार हो जाएँ कि जिनके पास इल्म अकायद की दरसगाह भी हो, मसाइल के हल का दारुल्इफ्ता भी हो और अखलाक और तस्किया की खानकाह भी हो। अल्लाह ताला इसके लिए आपको कबूल फरमाए, अल्लाह ताला आपकी बरकत से मुझे नलायक को भी कबूल फरमाए, हम इस काम को लेकर बढ़े और आगे निकले और जिक्र का मिजाज बने। प्रोपेगंडे से मत डरें, दाएं बाएं मत देखें, फलाने यूँ कहा तो फलाने यूँ कहा, इसकी परवाह न करें। जिक्र का बहुत अहतमाम करें, तस्बीहात का अहतमाम करें, जिक्र करना सीखें। जब आपने तस्बीह पढ़नी है जिक्र नफी व सिफात ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाह कहते वक़्त तसव्वुर करें मैं अपने दिल से अल्लाह के मासिवा की मोहब्बत को निकाल रहा हूँ, इल्लल्लाह कहते वक़्त तसव्वुर करें मैं अपने दिल में अल्लाह की मोहब्बत को ला रहा हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि व बारक व सल्लम। इसी तरह ये 200 मरतबा आपको जितनी सहूलत इतनी बार कह लें, फिर 400 मरतबा जिक्र इस बात, सिर्फ इस बात, इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह
इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहाबिही व बारक व सल्लम। फिर 600 मरतबा जिक्र इस्मे ज़ात, दो ज़र्बी जिक्र इस्मे ज़ात यानी अल्लाह के नाम का जिक्र, दो ज़र्बी, ज़र्ब कहते हैं झटके को, दो मरतबा अल्लाह कहें दिल पर झटका मार के और गिनती में एक मरतबा गिने। जब अल्लाह अल्लाह कहने लगे तो पहली मरतबा अल्लाह कहते वक्त जल्ला जलालहु कह दे, अल्लाह जल्ला जलालहु व तआला शानहु व अम्मा नवालु, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहाबिही व बारक व सल्लम। ये 12 तस्बीहें, एक तस्बीह जिक्र इस्मे ज़ात यक ज़र्बी की भी कर ले, यक ज़र्बी अल्लाह एक बार, ये 100 मरतबा पढ़ लें। इसका मकसद हमने आगे बढ़ना है, अभी रुकना नहीं, यानी किसी के पास वक्त हो, जिक्र की लज्जत हो, इजाफा करना चाहे तो 12 तस्बीहात पढ़ के छोड़ दे, आगे जितना इजाफा करना है जिक्र इस्मे ज़ात यक ज़र्बी करते रहे। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहाबिही व बारक व सल्लम। अभी हम बस तालीम के लिए, सीखने के लिए मुख्तसर सा जिक्र कर लेते हैं ताकि मैं इनसे जिक्र भी हो जाए, उसके बाद जिन अहबाब ने बैत करनी होगी बैत कर लेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह दुआ हो जाएगी। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिही व सहाबिही व बारक व सल्लम। ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم إلا الله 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 إلا الله
कलिमात तौबा और फिर कलिमात बैत को मेरे साथ पढ़ लें।
जो हजरात किसी और शेख से बैत हों वो कलिमात तौबा सिर्फ कह लें, और जिनका बैत का इरादा हो या पहले से बैत की हुई हो मुझसे वो कलिमात बैत भी कह लें। पहले कलिमात तौबा पढ़ लें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि व बारक व सल्लम आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिर वल क़द्रि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि तआला वल बअसि बादल मौत। मैं तौबा करता हूँ कुफ्र से, शिर्क से, बिदात से, छोटे बड़े ज़ाहिरी बातनी जानबूझकर और भूलकर किए हुए तमाम गुनाहों से। मैं वादा करता हूँ बाकी ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक गुजारूँगा, गुनाहों से बचूँगा। अगर मुझसे गुनाह हुआ तो फौरन तौबा करूँगा। आगे कलिमात बैत वो कहें जो बैत करना चाहते हैं मुझसे या पहले से मुझसे बैत की हुई है। मैं दाखिल होता हूँ सिलसिला कादरिया, चिश्तिया, सोहरवर्दिया और नक्शबंदिया में। ऐ अल्लाह, मेरी तौबा और बैत को कबूल फरमा। दुनिया में और आखरत में अपने नेक बंदों में शामिल फरमा। दुआ मांग लें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही व अला आलिही व असहाबिही अजमाईन। ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء والسنتنا من الكذب واعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك علما نافعا عملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا طيبا رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا الله يا مولاي كريم हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। या अल्लाह हमारी ख़ताओं से दरगुजर फरमा दे। या अल्लाह जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे। ऐ अल्लाह औलाद को और घर वालों को हमारी आँखों की ठंडक बना दे। ऐ अल्लाह हमारी, हमारे घर वालों की, बच्चों की सब की सलाह फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें और हमारी नस्लों को दीन की खिदमत के लिए कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह करीम वो नेक अमाल जो तेरी मोहब्बत का ज़रिया है अल्लाह हमें अता फरमा दे, और बुरे अमाल जो तेरी नाराज़गी का सबब है ऐ अल्लाह तुमको हमसे ऐ अल्लाह दूर फरमा दे, हमें उनसे महफूज फरमा दे। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका हुब्बक व हुब्ब मन युहिब्बुक व हुब्ब अमली युक़र्रिबुनी इला हुब्बिक। या अल्लाह अपने फजल व करम से इस तख़स्सुस फिल अक़ायद इस्लामिया को अपने करम से पाए तकमील तक पहुँचा दे, पूरे आलम के लिए मुफीद बना दे, हम सब के लिए बाएस अजर व सवाब बना दे। ऐ अल्लाह इस मेहनत को अपने बंदों के यहाँ महबूब बना दे, अपने दरबार में मकबूल बना दे। ऐ अल्लाह तमाम किस्म के शरूर से महफूज फरमा दे। या अल्लाह जो साथी बीमार हैं सेहत अता फरमा, किसी का कोई करीबी अजीज़ रिश्तेदार फौत हो उसकी मगफरत फरमा। ऐ अल्लाह करीम उनके दर्जात को बुलंद फरमा, कब्रों को मुनव्वर फरमा। ऐ अल्लाह में इस्लाम वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत अता फरमा। या अल्लाह या करीम, या अल्लाह या करीम, या अल्लाह या करीम, पूरे आलम में अफराद उलमाए किराम की ऐसी जमात तैयार फरमा दे ऐ अल्लाह जो तेरे दीन के दाई भी हों, तेरे दीन के मुबल्लिग भी हों, अल्लाह करीम व मुतकल्लिम भी हों, ऐ अल्लाह करीम व फ़कीह और मुफ्ती भी हों, ऐ अल्लाह मुर्शिद और शेख तरीक़त भी हों,
ऐ अल्लाह ऐसे अफराद पैदा फरमा दे जो तेरे दीन की हिफाजत के लिए पूरे आलम में निकलें, पूरी दुनिया में निकलें। ऐ अल्लाह तो हम सबको देर और दूर के लिए कबूल फरमा ले। या अल्लाह जो दुआएं की हैं अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हमारी इन तमाम दुआओं को कबूल फरमा ले। वसल्लल्लाहु तआला अला रसूली खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही अजमाइन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।